हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू मिनी ब्लॉग। तो आपने फर्स्ट पार्ट में देखा कि मैंने सामने के सेक्शन निकाल के ऐसे ब्रेड किए, तो आपको पूरा ऐसे ब्रेड कंप्लीट करना है, फिर अंदर की तरफ से इस तरीके से निकालना है। गाइस, फुल ट्यूटोरियल आ चुका है मेरे सेम चैनल पे, आप जाके चेकआउट कर सकते हो ग्लैम कोमल आर्टिस्ट्री में फुल वीडियो में। एंड जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस, मिनी ट्यूटोरियल्स और लॉन्ग वीडियोस में लाती रहती हूँ। सो वेट फॉर थर्ड पार्ट।